बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम न्यू फार्म बना रहे हैं मुर्गों के लिए, जो फैंसी मुर्गे और सील मुर्गों का होगा। सबसे पहले यहाँ पर केज बनेंगे, यहाँ से केज बनेंगे और ये जगह है, आप देख सकते हो। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ड्रीम पूरा होने वाला है। इसके साथ ही हमारा भैंसों का फार्म है। यहाँ पर सील मुर्गे और गोट फार्मिंग करेंगे। चलो आओ, आपको अपने भैंस के फार्म की विज़िट करवाते हैं। ये हमारा भैंस का फार्म है। ये भूसे जो खाद्य खाते हैं वो ये पड़ी हुई है। ये पानी है, ये गायें हैं फ्रीजन, आप देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। ये माशाल्लाह अभी बचा दिया है, तकरीबन ये 6-7 दिन का होगा। ये गाय है फ्रीजन। ये गाय हैं हमारी, ये फ्रीजन है। ये कुछ इसके बच्चे हैं। ये भैंस के बच्चे हैं। भैंसें अभी बही गई है बाहर नहर पर। कुछ और भी यहाँ पर गायें बांधी हुई हैं। ये साथ भूसा पड़ा है जो हम इनको चारते हैं। ये पूरी जगह पड़ी है। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। और साथ में ये जगह है, यहाँ हम अभी गोट फार्मिंग करेंगे। तो आपके साथ जुड़े रहेंगे इंशाल्लाह। आपको अच्छी वीडियो देखने को मिलेंगी। आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। आप भाइयों की सपोर्ट की ज़रूरत है। ये भूसा रखा हुआ है जो हम अपने भैंस गाय को चारते हैं। भैंसों के फार्म के साथ ये भी ये जगह है जहाँ मुर्गों की फार्म बनाएंगे। फैंसी मुर्गे या ये सब रखेंगे, देख सकते हैं। और साथ में ये जगह है जहाँ हम गोट फार्मिंग करेंगे। ये भी काम थोड़ा सा किया है, इंशाल्लाह कल तक ये भी फाइनल हो जाएगा। आप देख सकते हैं। तो आपके साथ हम पूरी इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे, कितना खर्चा आता है, कितनी कमाई